हम डिस्कस कर रहे थे कि S1, S3, S2 और S4 जो है हार्ट साउंड्स हैं, इनको हमने अस्कल्टेट कैसे करना है विद द हेल्प ऑफ स्टेथोस्कोप। किन किन जगहों पर आप देखेंगे, इसकी थोड़ी सी मैं पहले एनाटॉमिकल जो है वो स्ट्रक्चर आपको समझाना चाह रहा था। सबसे पहले वो समझते हैं, क्योंकि आपने अभी तक थोरेक्स पढ़ा नहीं है, इसलिए आपको इन चीज़ों की समझ नहीं आएगी। चलें जी, सबसे पहले ये जो आपको स्टेनोक्लिडोमेस्टाइड वाला पोर्शन नज़र आ रहा है, यहाँ पर क्लेविकल जो है स्टर्नम के साथ ज्वाइन कर रही है। इस पोर्शन को हम कहते हैं जुगुलर नॉच। अब इस नॉच पर आपने क्या करना है, अपनी फिंगर रखनी है। अब स्लाइटली नीचे आते जाना है। 2.5 सेंटीमीटर के अराउंड जो है यहाँ पर आपको बल्ज मिलेगा। यहाँ पर आपको ये आपको पोर्शन नज़र आ रहा है, ये वाला पोर्शन यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर आकर जो आपकी सेकंड रिब जो है ज्वाइन करती है इस पोर्शन पर। इस पोर्शन पर आकर आपने फील कर ली, उसके साथ जो है स्पेस होगी सेकंड स्पेस, ठीक है। सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस, स्टर्नम के साथ जो है सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस पर आपने क्या रखना है, स्टैथ रखनी है। और वहाँ पर आपको एओर्टिक साउंड सुनाई देगी। ये जो एरिया है ये एओर्टिक एरिया है। जबकि दूसरी साइड पर जाएँ तो वहाँ पर पल्मोनरी एरिया होगा स्टर्नम के साथ लेफ़्ट साइड पर। ये यहाँ तक समझ आ गई। अब यहाँ पर आप काउंट करते हैं, ये आपके पास फर्स्ट, यहाँ तक आपको सेकंड थी, ये थर्ड, ये फोर्थ और ये फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस पर जहाँ पर आपको हार्ट बीट महसूस हो रही होती है, पालपेट कर रहे होते हैं, वहाँ पर आपने स्टैथ रखनी है। वहाँ पर आपको मिट्रल एरिया महसूस होगा, वहाँ पर मिट्रल जो है आपकी जो है साउंड है वो सुनाई देगी। तीसरा ट्राइगस्पेड एरिया, जो कि आप फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस और जो स्टर्नम के साथ यहाँ पर आपको नज़र आ रही है स्टर्नम है, स्टर्नम के साथ ही जो है फिफ्थ जो आपका इंटरकोस्टल स्पेस पर रखना है स्टैथ। वहाँ ये ट्राइकस्पेड एरिया, यहाँ पर आपने अस्कल्टेट करना होता है। ये चार पांच जगह होती हैं, चार जगह हैं जहाँ पर आपने हार्ट को जो है अस्कल्टेट करना होता है। यहाँ पर वैसे ये आपको इस डायग्राम के अंदर भी दिखाया गया, वैसे एक और डायग्राम भी है, नेक्स्ट उसको देखते हैं। अब लिसनिंग टू द साउंड ऑफ द बॉडी विद द स्टेथोस्कोप इज कॉल्ड अस्कल्टेशन। एरिया ऑफ लिसनिंग जो है आपको चारों समझा दिए कौन कौन से होते हैं। ये सारी चीज़ें आपको समझ आ गई होंगी, ठीक है जी। ट्राइकस्पेड एरिया कहाँ पे होता है, जहाँ पे राइट वेंट्रिकल और मिट्रल वाल्व एरिया ओवर द एपेक्स ऑफ द लेफ्ट वेंट्रिकल, जहाँ पे आपको लेफ्ट वेंट्रिकल एपेक्स जो है मिलता है, वो आपका ट्राइकस्पेड एरिया होता है। ठीक है जी। ट्राइकस्पेड बल्कि मिट्रल एरिया होता है, यह आपने वैसे पहले पढ़ लिया। ये डायग्राम बड़ी इंपॉर्टेंट डायग्राम है, इसका स्क्रीनशॉट ले लें। वैसे फर्स्ट एड की डायग्राम है, इसके अंदर जो है एरियाज़ भी दिखाए गए हैं, कहाँ कहाँ पर आपने अस्कल्टेट का नंबरिंग भी लगी है 1 2 3। सेकंड रिब के नीचे जो है आपके पास सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस है बिटवीन द टू क्लेविकल, जो स्पेस होती है उसको हम इंटरकोस्टल स्पेस कहते हैं, ठीक है। और कौन कौन सी प्रॉब्लम जो है आप कहाँ कहाँ सुन सकते हैं, वो भी इसमें मैंशन है, ठीक है जी। ये बात समझ आ गई। यहाँ तक जो है नॉर्मल फिजियोलॉजिकल जो साउंड्स थी वो हमने उनको समझा देखा। नेक्स्ट चलते हैं हम फिनोकार्डियोग्राम के, जिसका तज़किरा पहले हमने किया। फिनोकार्डियोग्राम बेसिकली क्या चीज़ है कि अगर हम माइक्रोफोन को प्लेस कर दें चेस्ट के ऊपर और हार्ट साउंड्स को एम्पलीफाई और रिकॉर्ड कर लें, इस रिकॉर्डिंग को फिनोकार्डियोग्राम कहते हैं। और साउंड्स है वेव की फॉर्म के अंदर अपीयर होती हैं, जैसे यहाँ पर आपको नज़र आ रहा है, ये वेव्स आपको सुनाई दे रही हैं। यहाँ पर S1 लिखा हुआ है, यहाँ पर S2 लिखा हुआ है, ठीक हो गया। S3 जो है 1/3 या हाफ पॉपुलेशन के अंदर जो है आपको सुनाई दे सकती है, जबकि 1/4 पीपल के अंदर जो है S4 रिकॉर्ड हो सकती है। ये सारी स्टैट की बातें थी जो आपने यहाँ पर देख ली। अब आ जाते हैं एबनॉर्मल हार्ट वाल्व्स और देयर एबनॉर्मल साउंड्स। अब दो तरह की प्रॉब्लम हो सकती है, या तो स्टेनोसिस हो सकती है या फिर रिगर्जिटेशन हो सकती है। ये वाला पोर्शन जो है राइट वाला साइड, ये वाला, ये स्टेनोसिस के बारे में है और ये वाला रिगर्जिटेशन के बारे में। हम समझते हैं स्टेनोसिस क्या है और रिगर्जिटेशन क्या है। ये आपके पास नॉर्मली ओपन वाल्व नज़र आ रहा होगा और यहाँ पर आपका नॉर्मली क्लोज्ड वाल्व नज़र आ रहे होंगे। Stenosis means doesn't open properly. If a valve doesn't open properly, then we said it is stenosis. अगर कोई वाल्व
अच्छे तरीके से ओपन नहीं हो पा रहा तो वो स्टेनोसिस हो गई है। अगर कोई वाल्व अच्छे तरीके से क्लोज नहीं हो रहा तो हम इसको कह देते हैं रिगर्जिटेशन। यहाँ तक पॉइंट जो है वो समझ आ गया होगा। स्टेनोसिस मीन्स वाल्व जो है अच्छे तरीके से प्रॉपरली ओपन नहीं हो पा रहा। रिगर्जिटेशन मतलब आपका जो वाल्व है वो अच्छे तरीके से क्लोज नहीं हो पा रहा। ठीक है जी। अब देखते हैं इसमें क्या क्या होता है। ये आपके पास फिनोकार्डियोग्राम है जिसके अंदर डिफरेंट जो चीज़ें हैं उनका साउंड्स है वो दिखाई गई हैं। नॉर्मली यहाँ पर देखें जब कॉन्ट्रैक्शन सिस्टोल स्टार्ट होता है फर्स्ट आवर साउंड जो है सुनाई देती है। डायस्टोल जब सिस्टोल ख़त्म होता है तो आपका सेकंड हार्ट साउंड जो है वो सुनाई देती है। मीन जब आपका सेमिनल वाल्व जो है वो क्लोज हो जाते हैं तब आपको सेकंड हार्ट साउंड जो है सुनाई देती है। ठीक है जी। अब डिफरेंट जो कंडीशंस हैं उनके अंदर क्या क्या जो है साउंड सुनाई देती हैं, कैसे कैसे सुनाई देती हैं, यहाँ पर ये सारी दिखाई गई हैं। उनको एक एक करके हम इंशाल्लाह देखेंगे उसे आके। और स्नोसिस रिगर्जिटेशन वैसे हमने पहले देख ली है। ठीक है जी। वैसे अगर यहाँ पर एक्सप्लेन करना चाहें तो एक्सप्लेन हो सकता है। चलेंगे करते हैं एक एक करके। सबसे पहले तो हमारे पास बी पोर्शन चेक करें। यहाँ पर एओर्टिक स्टेनोसिस है। मींस स्टेनोसिस मैंने आपको पहले बताया कि ये वाल्व जो है अच्छे तरीके से ओपन नहीं होंगे बल्कि पार्शली क्लोज होंगे, पार्शली ओपन होंगे, जबकि इनको फुली ओपन होना चाहिए था। अब एओर्टा जो है, एओर्टिक वाल्व है, ये बंद पड़ा हुआ है, सही से खुल नहीं रहा तो क्या होगा। ये फॉर एग्जांपल आपका कलर चेंज कर लेते हैं जी। बिल्कुल ये आपका फॉर एग्जांपल वेंट्रिकल है और यहाँ से आपका ये वाल्व है एओर्टा का। अब ये बंद है, ये बंद है तो क्या होगा, जब वेंट्रिकल पंप करेगा अच्छे तरीके से ब्लड जो है वो पंप नहीं हो पाएगा। ठीक है जी। तो कंट्रैक्शन हो रही है और ब्लड जो है पंप करने की कोशिश कर रहा है वेंट्रिकल, लेकिन पंप नहीं हो पाएगा। आपने कभी पाइप को पकड़ा हो, उसके एक एंड को, फॉर एग्जांपल ये आपका पाइप है, ठीक है, इस एंड को जो है आपने बंद किया हो, स्मॉल स्पेस छोड़ी हो वाटर के फ्लो करने को, बड़े स्पीडली रश करता है और साउंड प्रोड्यूस करते हुए जो है वो अपना जा रहा होता है। अब इसी तरीके से जब आपका एओर्टिक वाल्व जो है स्टेनोज हो जाएगा तो क्या होगा, ब्लड जो है एओर्टा के अंदर नहीं जा पाएगा, वो बड़े स्पीडली स्मॉल पोर्शन से जाना होगा, स्पीडली जाएगा। तो यही आपको सिस्टोल के अंदर यहाँ पर आपको नज़र आ रहा होगा कि पूरे सिस्टोल के दौरान जो है वो आवाज़ आ रही है, प्रोड्यूस हो रही है, क्योंकि स्मॉल स्पेस है, उस स्मॉल स्पेस से जो है ब्लड ने निकल के जाना है, तो उसकी वजह से जो है हार्ट साउंड प्रोड्यूस हो रही है। ठीक है, यहाँ तक पॉइंट गालिबन समझ आ गया होगा। आगे भी हम इसको दोबारा डिस्कस करेंगे। अब सेकंड जो है आपके पास चीज़ है मिट्रल रिगर्जिटेशन। मिट्रल वाल्व कहाँ पे था, दोबारा हम इसको ड्रा करते हैं जी। ये आपका लेफ़्ट वेंट्रिकल है और यहाँ पर जो है आपका वाल्व पड़ा है बिटवीन राइट एट्रियल वेंट्रिकल। ये जो आपको ओपनिंग नज़र आ रही है इसको मिट्रल वाल्व किया कहते हैं। ठीक है जी। अब मिट्रल वाल्व की जो है रिगर्जिटेशन हो रही है, मतलब ये कि वो प्रॉपर क्लोज नहीं हो पा रहा, वो प्रॉपर ओपन रहता है ड्यूरिंग, जबकि उसको क्लोज होना चाहिए था। मसलन सिस्टोल जब कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो ये वाला वाल्व जो है इसको क्लोज होना चाहिए, लेकिन सिस्टोल के दौरान ये क्लोज नहीं हो पा रहा तो क्या होगा, ब्लड जो है वो बैक जाएगा एट्रिया की तरफ और स्मॉल पोर्शन, क्योंकि प्रॉपरली क्लोजिंग और स्मॉल ओपनिंग होगी। सेम इसी तरीके से जहाँ पर एओर्टिक स्टेनोसिस के अंदर वो जा रहा था, इसी तरीके से मिट्रल रिगर्जिटेशन के अंदर भी इसी तरीके से जो है वो साउंड जाएगा और साउंड ब्लड जाएगा और साउंड प्रोड्यूस होगी। ओके। सेकंड आ जाता है एओर्टिक रिगर्जिटेशन। अब इसको फिर देख लेते हैं, इसी से देख लें, बल्कि फॉर एग्जांपल इसी को हम कर लेते हैं जी। ये आपका आ गया लेफ़्ट वेंट्रिकल और ये जो आपको वाल्व नज़र आ रहा है, हमने पहले इसको मिट्रल कहा था, अब इसको कह लेते हैं ये एओर्टिक वाल्व है। अब रिगर्जिटेशन के अंदर क्या हो रहा था कि ये क्लोज प्रॉपर नहीं हो पा रहा तो क्या होगा, जब आपका रिगर्जिटेशन हो रही है ना, हाँ, जब ये क्लोज नहीं हो पाएगा, जब कॉन्ट्रैक्शन ख़त्म होगी, अब ब्लड जो है वो आपको पता है ट्राई करता है एओर्टा से वापस वेंट्रिकल की तरफ आने के लिए। तो क्या होगा कि ये आपका फॉर एग्जांपल एओर्टा है, यहाँ पर आप ब्लड जो है वापस आने की कोशिश करेगा, जब उसको ओपनिंग मिलेगी तो रश करेगा इनटू द वेंट्रिकल, वो जो स्प्लैश होंगे ब्लड आएगा, उसकी वजह साउंड प्रोड्यूस हो रही है, आपको यहाँ पे नज़र आ रही है ई वाली साउंड के अंदर।
यहाँ तक ये सारी पोर्शन आपको ग़ालिबन जो है फिनोकार्डियोग्राम समझ आ गया होगा। अब पेटेंट डक्टस आर्टरियोसिस यहाँ पर समझ नहीं आएगा, आगे जाके इसको देखते हैं। चलिए, वाल्वुलर लीजन्स, वाल्वुलर लीजन के अंदर क्या होता है कि ब्लड फ्लो रिस्ट्रिक्ट कर जाता है, एओर्टिक स्टेनोसिस हो जाए या जो भी प्रॉब्लम हो जाए। देखते हैं कौन कौन सी होती है। सबसे पहले आती है रोमैटिक वाल्वुलर लीजन। इसके अंदर क्या होता है कि इन जो बंदा है उसको होगा स्ट्रेप्टोकोकल इन्फेक्शन, मसलन उसका जो है गला ख़राब हो जाएगा, कान के कोई इन्फेक्शन हो जाएगा। ये स्ट्रेप्टोकोकल बैक्टीरिया है जो ये काज करवाएगा। अब क्या होगा, स्ट्रेप्टोकोकल टॉक्सिन जो है वह प्रोड्यूस होंगे, प्रोटीन्स प्रोड्यूस करवाएंगे। उन प्रोटीन्स के ख़िलाफ़ जो है एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस होंगी, और वो जो एंटीबॉडीज़ हैं ना सिर्फ के उन प्रोटीन को डिस्ट्रॉय करेंगी बल्कि आपके नॉर्मल हार्ट जो है स्ट्रक्चर्स हैं उनको भी डैमेज करेंगे। ना सिर्फ हार्ट बल्कि आपके मुख्तलिफ जो है ऑर्गन्स हैं उसको डैमेज करेगी। ये हो रहा होता है आपका रोमैटिक फीवर के अंदर। इसको रोमैटिक फीवर भी कहते हैं, रोमैटिक हार्ट डिजीज़ भी कहते हैं, RHD। अच्छा, अब जो है इसका इलाज है वो है बेंजाथाइन, पेंसिन जी भी इसको कह देते हैं। ये इसके इंजेक्शन लगाए जाते हैं इंट्रामस्कुलर। इसको मेजर कैसे करते हैं जी, एंटी स्ट्रेप्टोलाइसिन और टाइटर टेस्ट किया जाता है। इसके अंदर जो है एंटी स्ट्रेप्टोलाइसिन, बेसिकली स्ट्रेप्टोलाइसिन प्रोटीन है जो प्रोड्यूस हो रही होती है स्ट्रेप्टोकोकल इन्फेक्शन के दौरान। तो हम इसको जो है एंटी बॉडीज़ के थ्रू जो है एंटीबॉडीज़ के थ्रू इसको मेजर कर लेते हैं। ठीक है नी। अच्छा जी, दीज बैक्टीरिया जो है बेसिकली रूमेटिक फीवर ऑटोइम्यून डिजीज़ है जिसके अंदर हार्ट वाल्व जो है डैमेज हो जाते हैं। किसकी वजह से होती है? स्ट्रेप्टोकोकल टॉक्सिन की वजह से होती है। इनिशियली जो है सोर थ्रोट होगा, स्कारलेट फीवर होगा, मिडल एयर इन्फेक्शन होगा। अब जो है स्ट्रेप्टोकोकल जो है सेवरल प्रोटीन रिलीज़ करवाएगा अगेंस्ट विच एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस हो जाएंगी, और ये जो है रिएक्शन एंटीबॉडीज़ जो है ना सिर्फ स्ट्रेप्टोकोकल प्रोटीन को डिस्ट्रॉय करेंगी बल्कि जो हमारे नॉर्मल टिश्यू है, बॉडी टिश्यू है, उसको भी डैमेज करना शुरू करेंगे। इम्यूनोलॉजिकल जो है डैमेज प्रोड्यूस करेंगे। अच्छा जी, रोमैटिक फीवर जो है काजेज डैमेज इन द हार्ट वाल्व। मेजर जो प्रॉब्लम आती है वो हार्ट वाल्व्स के अंदर आती है। अब ये डिपेंड करता है कि हार्ट वाल्व कितना डैमेज हुआ है उस बात पर कि जितनी जो है एंटीबॉडीज़ की कंसंट्रेशन है, जितनी ज़्यादा एंटीबॉडीज़ होंगी उतना ज़्यादा जो है इम्यूनोलॉजिकल रिस्पॉन्स प्रोड्यूस हुआ होगा। ये जो आपके पास एक वाल्व दिखाया गया है जहाँ पर आपको स्मॉल वेजिटेशन एरो वाली साइड आपको नज़र आ रही हैं, यहाँ पर आपको छोटी छोटी वेजिटेशन नज़र आ रही हैं, लीजन नज़र आ रहे हैं प्रोटीन एंटीबॉडी रिएक्शन की वजह से रोमैटिक फीवर के अंदर। अच्छा जी, एक्यूट अटैक के अंदर तो इस तरह की लीजन्स प्रोड्यूस होती हैं, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जो है यहाँ पर स्कैर बनना शुरू हो जाएगा। तो यही लिख रहा है कि लीजन ऑफ द एक्यूट रोमैटिक फीवर जो है इंटेस्टाइनल वॉल और लीफलेट के अंदर एजेस के अंदर स्टक कर जाता है। वीक्स और मंथ और ईयर के बाद जो है लीजन स्कैर टिश्यू के अंदर कन्वर्ट हो जाती है। वो परमानेंट फ्लैशिंग पोर्शन जो है रह जाता है आपके लीफलेट्स का। और ये चीज़ यहाँ पे आपको नज़र दिखाई गई है। यहाँ पर एक वर्ड लिखा हुआ है सिनाई। सिनार का मतलब ये है कि पहले जो है नॉर्मल एओर्टिक वाल्व था, उसके बाद जो है उसके अंदर एबनॉर्मेलिटी प्रोड्यूस हुई है, इस चीज़ को इंडिकेट करने के लिए यहाँ पर आपको ये चीज़ें नज़र आ रही हैं। चलेंगे, आल्सो द फ्री एजेस ऑफ द लीफलेट विच आर नॉर्मली फिल्मी एंड फ्री फ्लैपिंग एंड ऑफन बिकम सॉलिड स्कैर्ड मासेस। और वाल लीफलेट जो है एक दूसरे के साथ एडहेर हो जाएंगे, जो ब्लड है वो प्रॉपरली फ्लो नहीं कर पाएगा उनके दरमियान, तो हम कह देंगे जी वाल जो है स्ट्रीनोज हो गया, बंद हो गया। ये वर्ड आपने वैसे पहले भी सुना होगा कि फलां बंदे का जो है वाल्व बंद है, बेसिकली स्टेनोज होता है, ये चीज़ हो रही होती है इसके अंदर। When the valve edges are so destroyed by the scar tissue they cannot close, regurgitation of the blood occur। कि इतना ब्लड एजेस डिस्ट्रॉय हो गए हैं कि वो प्रॉपर बंद ही नहीं हो पा रहा, तो क्या होगा, रिगर्जिटेशन हो जाएगी। Stenosis usually does not occur without the coexistence of the least some degree of regurgitation and vice versa। मतलब ये कि स्टेनोसिस और रिगर्जिटेशन नॉर्मली जो है इकट्ठी एग्जिस्ट कर बात करिए, थोड़ी बहुत जो है वो हो रही होती है। अगर स्टेनोसिस या तो थोड़ी बहुत रिगर्जिटेशन भी होगी। चलेंगे, वाल्वुलर लीजन की मुख्तलिफ काजेज जो है कंजेंटल हार्ट डिफेक्ट्स भी होते हैं, कंजेंटल होते हैं। कौन कौन से होते हैं उनको एक एक करके हम इंशाल्लाह देखेंगे। चलेंगे, हार्ट जो कंजेंटल एबनॉर्मलिटीज़ आती हैं, वाल्वुलर लीजन्स हैं, उसके अंदर जो हार्ट साउंड प्रोड्यूस हो रही है उनको हम कहते हैं हार्ट मर्मल्स
और इसको हम एबनॉर्मल हार्ट साउंड्स भी कह देते हैं, और ये मरमर होती हैं। ठीक है जी। चले जी, सबसे पहले जो हम सुनेंगे एओर्टिक सिनोसिस। एओर्टिक सिनोसिस हमने पहले बता दिया कि प्रॉपरली जो है सिनोज वॉल जो है ओपन नहीं हो पाता। तो एओर्टिक सिनोसिस के अंदर ब्लड लेफ्ट वेंट्रिकल से इजेक्ट होकर स्मॉल फिब्रस ओपनिंग ऑफ द एओर्टिक वॉल से इजेक्ट होगा और एओर्टा के अंदर मूव करेगा। क्योंकि इजेक्शन जब हो रही होती है उसको रेजिस्ट कर रहा होगा सिनोज वाल, तो ब्लड प्रेशर वेंट्रिकल के अंदर राइज करता जाएगा 300 मिलीमीटर ऑफ मरकरी के अराउंड। एओर्टा के अंदर जबकि नॉर्मल प्रेशर ही एग्जिस्ट करता होगा। ठीक है जी। अच्छा जी, इसी वजह से जो है नोज़ल इफेक्ट जो है वो प्रोड्यूस होगा। नोज़ल इफेक्ट इज़ क्रिएटेड ड्यूरिंग द सिस्टोल। वही नोज़ल इफेक्ट मैंने आपको समझाया कि आप पाइप जो है अगर वो उसका जो ओपनिंग है वो कम हो जाए, आप ऊपर प्रेशर डाल दें, उसको पिंच कर दें, तो ब्लड जो है वो बड़े जो आपका फ्लूइड है वो बड़ी स्पीडली जो है वहाँ से मूव करेगा। यही नोज़ल इफेक्ट है। ठीक है जी। मतलब ये कि ब्लड जो है इजेक्ट होगा एट ट्रेमेंडस वेलोसिटी, उस बहुत ज़्यादा स्पीड के साथ वहाँ से मूव करेगा स्मॉल ओपनिंग ऑफ द वाल्व से। ठीक है जी। दिस फिनोमिना काजेज सीवियर टर्बुलेंस ऑफ द ब्लड इन द रूट ऑफ द एओर्टा काजिंग इंटेंस वाइब्रेशन। इसी वजह से जो है लाउड मरमर जो है ड्यूरिंग सिस्टोल प्रोड्यूस होगी और ट्रांसमिट होगी थ्रू द सुपीरियर थोरेसिक एओर्टा एंड इवन इनटू लार्ज आर्टरीज ऑफ द नेक। ये लाउड मरमर जो है वाइब्रेशन जो है वो चलती जाएंगी। साउंड इतनी हार्श होगी इन सीवियर सिनोसिस के अंदर के सेवरल फीट अवे फ्रॉम द पेशेंट भी ये जो मरमर है ये बंदे को सुनाई दे। और साउंड वाइब्रेशन जो है कैन बी फेल्ट विद द हैंड ऑन द अपर चेस्ट एंड लोअर नेक नोन एज थ्रिल। कि आप अगर बंदे की चेस्ट पर या नेक पर हाथ रखेंगे तो आपको वाइब्रेशन महसूस होंगी, उसको हम थ्रिल कहते हैं। अब चलते हैं एओर्टिक रिगर्जिटेशन। पहले हमारा था एओर्टिक सिनोसिस, अब आ जाएगा रिगर्जिटेशन। चलें। कहता है कि ड्यूरिंग डायस्टोल ब्लड फ्लो करता है बैकवर्ड फ्रॉम हाई प्रेशर एओर्टा इनटू द लेफ्ट वेंट्रिकल। ठीक है जी। causing a blowing murmur of relatively high pitch with a swishing quality heard maximally over the left ventricle। रिगर्जिटेशन के अंदर क्या प्रॉब्लम हो रही है कि जो आपका जो एओर्टिक वॉल्व है वो प्रॉपर क्लोज नहीं हो पा रहा, तो ब्लड जो है वो स्प्लैश बैक करेगा। जैसे यहाँ पर आपको दिखाया जा रहा है, ये एओर्टिक वॉल्व है, यहाँ से जो ब्लड दोबारा ये जो आपको ये नज़र आ रहा है ये स्प्लैश कर रहा है बैक। ठीक है जी, ब्लो कर रहा है, इसकी वजह से जो है मरमर प्रोड्यूस हो रहा होता है। चलें जी। It results from turbulence of the blood jetting backward into the diastolic left ventricle। कि जो लोअर प्रेशर डायस्टोलिक लेफ्ट वेंट्रिकल उसके अंदर जो है ब्लड वापस आ रहा होता है, उसकी वजह टर्बुलेंस प्रोड्यूस होती है और आपके पास मरमर प्रोड्यूस हो रहा होता है। Immital stenosis blood passes with difficulty through the steno's mitral valve. The pressure in the left atrium seldom rises above 30 mm mercury. So the murmur in mitral stenosis are usually weak and of very low frequency. So most of the sound spectrum is below the low frequency of the human being। जो इंसानी हेयरिंग है उससे फ्रीक्वेंसी से लो ही होती है, ज़्यादा नहीं होती। आपका नॉर्मल वाल्व है, ये आपका नॉर्मल नैरो मिट्रल वाल्व है जहाँ से बिल्कुल बड़ी मुश्किल से जो है ब्लड पास हो रहा है। इस डायग्राम के अंदर आपको यहाँ पे आपको नज़र आ रहा होगा, इस यहाँ पे देखिए ये नॉर्मल है। ठीक है जी। अच्छा जी। ये वही फिनोकार्डियोग्राम है जो आपने पहले देखी थी नॉर्मल, और यहाँ पर मिट्रल स्टेनोसिस में थे। डायस्टोल के दौरान जो है आपको यहाँ पे साउंड जो है सुनाई दे रही है। ओके। अच्छा जी, अब चलते हैं मिट्रल रिगर्जिटेशन के अंदर। मिट्रल रिगर्जिटेशन के अंदर क्या होता है कि मिट्रल वाल्व जो है प्रॉपरली क्लोज नहीं हो पाएगा, तो सिस्टोल के दौरान जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो ब्लड जो है वापस जाएगा एट्रिया के अंदर, उसकी वजह से साउंड प्रोड्यूस होगी। ठीक है जी। ब्लड फ्लो बैकवर्ड थ्रू द मिट्रल वाल्व इनटू द लेफ्ट एट्रियम ड्यूरिंग सिस्टोल। This backward flow causes a high frequency blowing swishing sound. It is transmitted more strongly into the left atrium. However, the left atrium is so deep within the chest that it is difficult to hear this sound directly over the atria। क्योंकि एट्रियम जो काफ़ी डीप पड़े होते हैं चेस्ट के अंदर, इस वजह से हमें प्रॉपरली ये साउंड जो है सुनाई नहीं देगी। ओके जी। मीटर रिगर्जिटेशन के अंदर ड्यूरिंग सिस्टोल जो है आपको यहाँ पर देखें वेव जो है वो नज़र आ रही हैं। ओके।
और ये जो आपको क्या कहते हैं, एक डायग्राम भी यहाँ पे दिखाई गई है। चलें जी, अब यहाँ तक तो वाल्वुल मरमर थे उनके फेरों का डायग्राम जो है दोबारा दिखाई गई। एओर्टिक स्टेनोसिस की, मीटर रिगर्जिटेशन की, एओर्टिक रिगर्जिटेशन की, मीटर स्टेनोसिस की। अब एक चीज़ नोट करें, एओर्टिक स्टेनोसिस और मीटर रिगर्जिटेशन ड्यूरिंग सिस्टोल आ रहा है, जबकि एओर्टिक रिगर्जिटेशन और मीटर स्टेनोसिस जो है ड्यूरिंग डायस्टोल आ रहा है। ये बात आपने याद रखनी है। चलेगी, यही बात आपको जो है काम की बात ये याद रखने वाली थी। अच्छा जी, एओर्टिक स्टेनोसिस लीजन जो है लाउडेस्ट मरमर प्रोड्यूस करती हैं, एंड द मीटर स्टेनोटिक लीजन काज द वीकेस्ट मरमर। ये क्यों हो रहा है, इसकी क्या वजह हो सकती है? अब देखें, जो आपका एट्रिया है उसके अंदर प्रेशर बहुत कम होता है, जबकि एओर्टा के अंदर प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है, 80 के अराउंड होता है, जबकि एट्रिया के अंदर हार्डली जो है वो कोई 8 मिलीमीटर मरकरी तक ही गालबन जाता है, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग। इस वजह से जो है जो एओर्टिक स्टेनोसिस लीजन्स होंगी उनके अंदर लाउडेस्ट मरमर होती है। ठीक है जी, चलें जी, ओके। अब आ जाते हैं एबनॉर्मल सर्कुलेटरी डायनामिक्स इन कंजेनिटल हार्ट डिफेक्ट्स। आप जब CVS की एम्ब्रियोलॉजी पढ़ेंगे तो उसके अंदर आपने ये चीज़ देखेंगे, डिफरेंट एनॉर्मली जो है डिफेक्ट्स जो है बच्चे के अंदर आ जाते हैं। जैसे यहाँ पर एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट, एट्रिया का जो सेप्टम है उसके अंदर डिफेक्ट आ जाते हैं। यहाँ पर वेंट्रिकल आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है, उसके अंदर डिफेक्ट आ जाते हैं। यहाँ पर भी देखें तो डिफेक्ट जो है नज़र आ रहा है वेंट्रिकल के ही दौरान। ओके, और यहाँ पर आप एक नज़र आ रहा है कंडीशन है, इसको कहते हैं टेट्रोलॉजी ऑफ फैलेट। उसको भी देखेंगे आगे जाके कौन कौन से कहाँ कहाँ पर जो है वो डिफेक्ट्स आते हैं, कैसे कैसे होते हैं। चलें जी, कहता है कि जी हार्ट और उसकी ब्लड वेसल जो है माल फॉर्म्ड होती हैं ड्यूरिंग फिटल लाइफ, उसको कंजेंटल एनोमलीज कहते हैं। उसकी काफ़ी से टाइप्स हैं, 3 टाइप्स हैं मेजर। एक तो सिनोसिस हो सकती है किसी जगह पर इन द हार्ट, और इन मेजर ब्लड वेसल जो उसके हार्ट की हैं उसके अंदर, मिसाल के तौर पर पल्मोनरी आर्टरी है। सेकेंड एनोमली हो सकती है कि ब्लड फ्लो बैकवर्ड हो फ्रॉम लेफ़्ट टू राइट हार्ट, मतलब आपका जो लेफ़्ट हार्ट है वहाँ से ब्लड जाए राइट हार्ट के अंदर, इसको हम कहेंगे लेफ़्ट टू राइट शंट, कि ब्लड जो है शंट कर रहा है लेफ़्ट से राइट की तरफ। दूसरी नॉर्मली हो सकती है कि ब्लड जो है राइट से लेफ़्ट की तरफ शंट कर जाए। यहाँ पे इस डायग्राम के अंदर देखें, राइट साइड ऑफ हार्ट से लेफ़्ट साइड ऑफ द हार्ट जो है ब्लड जा रहा है, उसको हम कहेंगे क्या कहते हैं, राइट टू लेफ़्ट शंट। ये आपको समझ आ गई होगी। चलें जी, द congenital aortic valve stenosis result in the same dynamic effect as the aortic valve stenosis, जो हम पहले पढ़ चुके हैं, तकरीबन ये सेम ही है। और कार्डिक हाइपोट्रोफी हो जाएगी और हार्ट मसल कीमिया भी प्रोड्यूस होगी। ये कैसे होता है, इसको थोड़ा सा देखते हैं। जब आपका एओर्टिक वाल्व जो है स्टेनोज कर गया है तो क्या होगा, आपके वेंट्रिकल को ज़्यादा एफर्ट पुट करनी पड़ेगी ब्लड को फ्लो करवाने के लिए टुवर्ड्स द बॉडी। इस वजह से जो हार्ट को ज़्यादा काम करने की वजह से हाइपरट्रोफी हो जाएगी। अब क्योंकि ये ब्लड को ज़्यादा पंप कर रहा है तो साथ साथ जो है जो आपके ब्लड की सर्कुलेशन है, क्या वो वेंट्रिकल के मसल्स को इस तरह एनर्जी प्रोवाइड कर रही है, ब्लड सप्लाई दे रही है? अगर वो सप्लाई भी कम है तो क्या होगा, आपका हार्ट मसल जो है डेड हो जाएगा, स्कीमिया हो जाएगा। ठीक है नहीं, कार्डिक आउटपुट भी जो है वो कम हो जाएगा। तो क्या होगा, आहिस्ता आहिस्ता जो है ब्लड जो है जो आपका लंग्स हैं उनके अंदर जमा होना शुरू हो जाएगा। उसको हम कह देंगे पल्मोनरी एडीमा हो गया। पल्मोनरी एडीमा मतलब क्या है, लंग्स के अंदर जो है फ्लूइड अक्यूमुलेट होना शुरू हो गया। ठीक है, ये इसके अंदर होता है। सेकंड जो है कंजेनिटल स्टेनोसिस होती है, कोआक्टेशन ऑफ एओर्टा, कि एओर्टा जो है वो स्टेनोज हो गया। ठीक है जी, उसको हम कहते हैं कोआक्टेशन ऑफ एओर्टा। अच्छा नहीं, अक्सर जो है ये डायफ्राम के लेवल के ऊपर ही होता है, यानी कि एब्डोमल एओर्टा के अंदर होता है। This stenosis causes the atrial pressure proximal to coarctation much greater than the pressure in the aorta. इसके अंदर क्या होगा
कि कोऑक्टेशन से पहले पहले एट्रियल प्रेशर जो है, आर्टेरियल प्रेशर वो बहुत ज़्यादा होगा, जबकि डिस्टली जो है वो बहुत कम होगा, क्योंकि स्टेनोज हो गया। तो स्टेनोसिस की वजह से जो है जो ब्लड जो है एक्यूमुलेट होना शुरू हो जाएगा बैक इनटू द एओर्टा, इस वजह से जो है प्रेशर राइज कर जाएगा। चलें जी, अब सेकंड जो है पेटेंट डक्टर आर्टेरियोसिस, इसको हम लेफ्ट और राइट शंट भी कहते हैं। एक ये रहेगी और एक रहेगी आपकी टेट्रालॉजी ऑफ फेलेट। इंशाल्लाह इसको अब देखते हैं।